हाय फ्रेंड्स आशा करछु आपण मन सब भल थे आज 2 सप्ताह पर पूरा आज गोटे बढ़िया चैलेंज नहीं कि आपण पाखु आसु सही पुराना चैलेंज आपण जण कहिथिले कि पुणी पखाळ चैलेंज करियो सही दे पखाळ हमर केते नंबर वीडियो दिला ती पखाळ 4 नंबर 5 नंबर वीडियो हम पखाळ करथिलु आ सेटा बहुत बढ़िया व्यू भी जाईची आ आज अछि पखाळ अछि आ ये अछि कोन काकड़ आलू भजा बड़ी चूरा अचार ये हला पोई तरकारी आ ये हला भेंडी आलू भजा ये हला साग भजा तापर लेंबू गोटे अच्छी आम्बुल दला अच्छी लंका गोटे अच्छी पूरा टेबल पूरा फुल हो जाई पूरा आज भी कमेंट पढ़ा लास्ट रे आम मझे घर कम है तो माने पूरा घर जो साउंड के है वीडियो शूट हो पारानी घर मार्केट जा मार्केट घर का पुणी जा जिन आने से एपट है टे आ वीडियो 2 सप्ताह है मुझे तुम चैनल गला आज पुणी आज एथर वीडियो डेली जीव चेष्टा करिया चेष्टा करिया कोन आज पूरा सब वीडियो पूरा टेबल पूरा फुल एपर्यंत सब्सक्राइब करना हम चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु आ बेल आइकन दबाइ आ चलो वीडियो स्टार्ट करिया तो वीडियो स्टार्ट करिया टाइमर टा अछि आगे आंबुल टा जल्दी हारियो त गोटे बहुत बढ़िया पनिशमेंट अछि लास्ट पर देखंतु आ टाइमर पके हला रही जा आगे टे आंबुल टा दल आंबुल रो 1 2 रेडी आंबुल दल साला पर टाइमर पके ना ना 1 2 रेडी 3 2 1 आगे दौड़ी दवा आगे दौड़ना बोलो एक लंकाटा আছে রসুন বাসনা রসুন আন্দোলন রসুনটা মতো বলে নাই পুনি কামড় দাও लेंबूटा पड़ जाओ तो खोल आपको दुकान नहीं खाली आमलो आगे दुकान में सही बोला
ଛାଡ଼ି ପାରିବନି। ମୋର ଆମ୍ବୁଲରେ ଭାତ ଉଠିଗଲା। ସବୁ ସାରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। खत्म। सुबह ଭିତରେ ପେଟ ଫୁଲ। ଆଗେ ଟାଇମର ଅଫ୍ କରିବ ବୁଝା ବୁଝା ପୁରା ଫୁଲ। ମୋର 6 ମିନିଟ୍ 38 ସେକେଣ୍ଡରେ ସଜାଇଛି। ସବୁ ସରିନି। ଆଉ କ'ଣ ସରିଛି କି? ହଉ ସବୁ ଛାଡ଼ ଟାଇମ୍ ଫୁଲ୍ ପଡ଼ିବ। ତୁ ବି ସବୁ ସାର୍। ସବୁ ସଜାଇଛି। ସବୁ ଭାବରେ ଅଛି। ସବୁ ମୋ ଦେଲେଣି ତ ଡାଇନିଂ କାଟି ବସିଲା। କ'ଣ ଜୀବନ କହିବେ ନା କ'ଣ? ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ 7 ମିନିଟ୍ 47 ସେକେଣ୍ଡରେ ମୋର ହେଇଛି ସଜାଇଛି। ପୁରା କଣ୍ଟେଷ୍ଟ ଆଜି ହେଇଥିଲା, ଖେଳ ପୁରା କଣ୍ଟେଷ୍ଟ ହେଇଥିଲା ଆଜି। କଲ୍ ଆସିଗଲା ବୋଧେ। ଚାଲୁନ ଦେଖିବା ପନିସମେଣ୍ଟ। ସେ ହାରିଯାଇଛି, ଚାଲୁନ ଦେଖିବା ପନିସମେଣ୍ଟ। ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ତାର ପନିସମେଣ୍ଟ ଆଜି ହେଉଛି 2ଟା ରସଗୋଲା ମାନିଛି। ରସଗୋଲା ଖାଇବା ସେ ହାତ ଧରିଛି କଲରା କହୁଛି ରସଗୋଲା। ଏଥିରେ ଖରାପ ତ ମୁଁ ନାଜ ସାଇଜ୍ଟା ଦେଖ। ଗୋଟେ ଆଣିଛି କଲରା ଛୋଟ କଲରା ଆଣିବା କଥା, ଗୋଟେ ଏଡ଼େ ବଡ଼ କଲରା ଗୋଟେ ଧରିକି ଆଇଯାଉ। ବୋଇତାଳୁ ଟିକେ ଆଣିଲୁନି ଖାଇଥାନ୍ତି। ଏମିତି ଗୋଟେ କଲରା ଥରେ ଦେଇଥିଲା ଯାହା ହେଲା ପାଟିଟା। ପୁଣି ମଟନ୍ ଖାଇଥିଲା, ମାଟି ମଟନ୍। ପୁଣି ଆଜି ସେଇଟା ଆଜି ପୁଣି ପଖାଳ ଖାଇସାରିଲା ପରେ କଲରା। ଖାଇସାରିବୁ, ପାଣି ମଝିରେ ନାହିଁ, ପାଣି ମଝିରେ ନାହିଁ। ଖାଇସାରିକି ପାଣି, ଖାଇସାରିକି ପାଣି। ଏଡ଼େ ଗୋଟେ କେମିତି ଖାଇବି? ଚୋବେଇ ଚୋବେଇ କେମିତି ଖାଆନ୍ତି? କ'ଣ ଗିଳି ଦିଅନ୍ତି ନା? ମଞ୍ଜି ଖାଇବିନି, ଚୋବେଇ ଖା ସବୁ। ମଞ୍ଜି ନୁହଁ, ଇଏ ମଞ୍ଜି ମୋତେ କଲା ମଞ୍ଜି ଭଲ ନାହିଁ। ମଞ୍ଜି ଦେଇ ଅଧିକ ଲେଖା ମଞ୍ଜି ବାହାରିଲେ ସେଟା ନାହିଁ, ଚୋବେଇ ଖା। ତାକୁ ଦେଖି ପୁରା ଅଛି ପେଟ ବତା। ଖାଇ ଚାଲ। ଢୋକିବୁ, ଜିଭ ଦେଖିବୁ, ତାପରେ ଯାଇ ପାଣି ଦେବୁ।
ପେଟ ଖରାପ ହେବ ନା? ନା କଲା ଖାଲି ପେଟ ଖରାପ ହେବ ନା ତ ପୁରୀ ବି ସବୁ ମରିଯିବେ। पर କ'ଣ ମିଠା ଖାଇବା ଖାଆନ୍ତୁ ଗୋଟେ କଥା ଖାଲି ଆଣିଥାନ୍ତି। ଆହୁରି ଖଣ୍ଡେ ରହିଲାଣି। ଓହୋ ପେଟ କଷି ଖାଇଦେଇଛି। ଚବା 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 ଆହୁରି ଏତେ ସାଇଜ୍ ଖଣ୍ଡେ ରହିଲାଣି। ଚବା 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 ଚବାଇ କାଲେ ଢୋକିଦେ। ଆଉ ମଞ୍ଜି ଗୁଡ଼ା ରହିଲା। କହିଲା ଦିଆଯିବ। ଇସି ପିଇଦେ ପିଇଦେ ପଖାଳ ଅଛି। ଓହୋ ପାଟା ପୁରା ଭଲ। ଦେ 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 ତ ଯଦି ମୋ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ଭଲ ଲାଗିଥିବ ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ, ସେୟାର କରିଦେବେ, ଆଉ କମେଣ୍ଟ ନିଶ୍ଚିତ କରିବେ। ଆଉ ଚାଲନ୍ତୁ ଏବେ ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓରେ କମେଣ୍ଟ କରିବା। ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓରେ ଏଇଟା କ'ଣ ଟିକେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଥିଲା, ସେଥିପାଇଁ ଆମର ମାନେ ଭିଉ ବି ଭଲସେ ଆସିନି। ଆଉ ତା ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓରେ କମେଣ୍ଟ ବି ବେଶୀ ଆସିନି। ଆଉ ଯେଉଁ ପୂର୍ବ ଚିକେନ୍ ପକୋଡ଼ା ଭିଡ଼ିଓରେ ଯେଉଁ କମେଣ୍ଟ ଆସିଥିଲା ସେଇ କମେଣ୍ଟକୁ ଚାଲନ୍ତୁ ପଢ଼ିଦେବା। ଆପଣମାନଙ୍କ ପ୍ୟାରା ପ୍ୟାରା କମେଣ୍ଟ ପଢ଼ିଦେବା। ଚାଲନ୍ତୁ फ्रेंड्स चलतु आपंकर प्यारा प्यारा कमेंट पढ़दवा पढ़ हमारा छोटू पढ़ियो कमेंट। ज्ञानरंजन मिश्र ब्लॉग्स भाई मस्त लगुच वीडियो माय फेवरेट चैनल। थैंक यू सो मच भाई आपन का सपोर्ट सब बेले एमिति हम साथ थाउ आम ए भलिया भल भल वीडियो आगे की आपन पाखु छाड़तो। आ सौरभ कहते कि पखाड़ ऊपर गोटे हो आज वीडियोटी पखाड़ ऊपर होता देखिदेवे। से आज पखाड़ वीडियो पखाड़ गोटे वीडियो भाविलु सौरभ भाई कहते कि गोटे पखाड़ वीडियो करदवा से आज पखाड़ वीडियो कलु। थैंक यू सो मच। आउ रिंकू एस पंडा मस्त वीडियो लव फ्रॉम कटक। थैंक यू सो मच भाई आपण मान सपोर्ट सब जब आम सारे एमती थो तेल आम आगे बढ़ पाइबू। आप जो चैनल को एपर्तन सब्सक्राइब जो मैंने करना 50% लोग सब्सक्राइब कर देखुं आउ जो मैंने सब्सक्राइब करना आउ 50% लोग सब्सक्राइब करना देखुं आपको मु रिक्वेस्ट कर प्लीज सब्सक्राइब कर दिंतु आउ बेल आइकन टा दबाई दिंतु आम गोटे मोटिवेट मिल आम ये सब नुआ वीडियो आगे पाइबू। ये मझे टे मैं 2 सप्ताह टोटाल 2टा वीक वीडियो अपलोड कर पारे घरे काम थिला से अपलोड कर पारे आज रेगुलर जो वीडियो आउ जने अमर कैला कलसाई सुपर वीडियो सुपर वीडियो थैंक यू सो मच भाई अमर भाई। रश्मिता ओझा तमें 2 जन कमेंट पढ़ देखिब सब्सक्राइबर बढ़ी जिवे। हाँ थैंक यू भौणी आउ रश्मिता भौणी कहते कि कमेंट पढ़े से आम कमेंट आरम्भ कलु ना आगुरी कमेंट पढ़ु नी से कहू आम कमेंट पढ़ु। थैंक यू सो मच। दीपक पाधे पकोड़ा बाहर आसी ना घरे रोसई ना भाई एटा घरे निजे करथिलु। गेनस रुद्र सुपर 2 ब्रदर्स आई लाइक यू फास्ट कमेंट। थैंक यू सो मच। तो फ्रेंड्स आज कमेंट पढ़ा है ठीक आउ देखा नेक्स्ट वीडियो रे रोचु नुआ खाଇବା सहित आउ एई जो वीडियोटा गला आपण माने भल भल कमेंट करंतु आ पर वीडियो रे जो प्रथम 5-6टा कमेंट कि 7टा कमेंट निश्चित हम पढ़िबू। आउ जदि एपर्यंत आम चैनल को सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब कर दिंतु आउ बेल आइकन दबाई दिंतु आ लाइक टे कर दिंतु शेयर निश्चित करंतु। हमर व्यू टोटल माने आगुरु भल आस्तुला एबे टिके कोन प्रॉब्लम अछि कि कोन होती जाय कोने आ ओटे कम व्यू आसी आ प्लीज वीडियो को शेयर करंतु बहुत परिमाण में शेयर करंतु आ लाइक करंतु सब्सक्राइब करंतु। देखा आ गोटे वीडियो बाय।